तो भाई हमारे पास खड़ी यहाँ पे दुकाटी पेनिगल V4S। तो इसके पीछे जो इसका एग्जॉस्ट सिस्टम लगा हुआ है ये फुल सिस्टम एक्रापोविक टाइटेनियम है। तो इसकी प्राइस अगर कोई गैस कर सके तो बताओ, लेकिन मैं बता देता हूँ आपको कि सिर्फ ये जो लगा हुआ है एक्रापोविक फुल सिस्टम, इसमें मेरी 6 आ सकती है अकेली। इतना महंगा है, इसकी कॉस्ट होगी लगभग 12 लाख 10 लाख ऐसे। तो बहुत महंगा है, ओरिजिनल है, पूरा टाइटेनियम दिखाई, पूरा ब्लूइश इफेक्ट है इसमें।